पहला अच्छा ऐसा ऐसा जरा चलता था। अच्छा, और अभी अभी चलो। अभी अल्लाह का शुक्र है कि बहुत फटाफट चलता। पीछे भी समझे जाता। पीछे पहले तो धड़ से गिर ही जाता था। लूज। लूज रखो, बहुत टाइट रखे। हाँ हाँ, अब बराबर। लूज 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 छोड़ो, लूज छोड़ो। लूज छोड़ो, गहरी सांस लो। छोड़ो मत, जब मैं बोलूँगा छोड़ने तब छोड़ना। गहरी सांस लो, छोड़ो। नेक पे हाथ रखो। लूज, बॉडी लूज, बहुत टाइट रखे आपने। थोड़ा लूज छोड़ो। बॉडी लूज रखेंगे तो ही फ़ायदा होएगा। और लूज, बहुत टाइट रखें आपने, ठीक है। बॉडी थोड़ा लूज रखो। हाथ हटा दो अभी नेक पे से। हाँ, आराम से बैठो, कंफर्टेबल हो गए। हाँ, कंफर्टेबल हो ना। हाँ नहीं नहीं, पैर ये उठ जाए ना। अच्छा अच्छा, अभी एक काम करो। हाँ, जमीन पर ऐसा। पीछे आ जाओ, थोड़ा थोड़ा सा पीछे आओ। अरे पैर उठता है ना ये। नेक पे हाथ रखो, नेक पे हाथ रखो। हाँ, जो ये वाला हाथ भी रखो। हाँ, पैर है, बाप रे बाप, बहुत। ऐसा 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 हाथ रखो। हाँ, मांडी। चार चार जानू बैठो। चार जानू पलाटी मार के। पराठी मार के नहीं होता है। नहीं होता है। नहीं हाँ, कोशिश करो। नहीं हो रहा है। नहीं हाँ, थोड़ी सी। हाँ, बस बस ऐसे ही, ऐसे ऐसे ही रखो। नहीं नहीं हो रहा है। नहीं। अच्छा अच्छा, पैर खोल दो। चलेगा इतना। हाँ, हाँ, चलेगा बस। बस, ठीक। ये इतना सा हो रहा है। पहले इतना भी नहीं होता था ना। नहीं। अभी अभी थोड़ा, अभी थोड़ा, अभी अभी थोड़ा हो रहा है। हाँ, धीरे धीरे और हो जाएगा, और एकदम पूरा फ्री हो जाएगी बॉडी इंशाल्लाह। कुछ कुछ सेशंस में, और 2-4 सेशन में इंशाल्लाह और फ्री हो जाएगी। नेक पे हाथ रखो। बॉडी लूज रखना, ठीक है। लूज। हाँ, पहले मेरे को बहुत बहुत तकलीफ थी। बैठ जाता हूँ तो उठ नहीं पाता था, और चलता हूँ तो अनबैलेंस के तरीके से चलता था। और जरा पैसा से गिरता है, उठना जाओ तो ऐसा औंधा गिर जाता था। और पीछे ऐसा बैलेंस जाता था तो पीछे समझो गिर जाता था। और चलने को बैलेंस बराबर नहीं मिलता था। बैलेंस की बहुत खराबी थी। फिर अभी ये ट्रीटमेंट करा मैं 15-20 बार समझो, 18-20 बार समझो हुआ। ये ट्रीटमेंट करा, हिजामा किया और थेरेपी किया, ये सब किया तो अल्लाह के कर्म से शिफा मुझको थोड़ा दे दिए। पहले जैसा ना, पहले तो बहुत ही खराब था। शादी करने का भी उमंग जोश था जो
वो तड़प थी और शादी करने का वो दिलचस्पी थी, सब खलास हो गई। पहले अभी तो ऐसा हो गया, मैं एकदम थोड़ा अल्लाह के फजल करम से जरा सही हो गया, तो इसलिए मेरी शादी करने की ख्वाहिश है और घर बसाने की तमन्ना है कि मुझको जरा सीधी लड़की, घरेलू लड़की रहे, नेक रहे, नेक बीवी रहे और अच्छी घर देख रेख करने वाली। अच्छा, अभी आप चल के दिखाओ। पहले से बहुत बेटर हूँ अभी। पहले कैसे चलते थे जरा वो भी दिखा दो, वैसी एक्टिंग करके। पहला अच्छा, ऐसा ऐसा जरा चलता था। अच्छा, और अभी अभी चलो। अभी अल्लाह का शुक्र है कि बहुत फटाफट चलता, पीछे भी समझे जाता। अब पीछे पहले तो धड़ से गिर ही जाता था। माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह ने शिवा दे दी, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है।